हीरो की स्प्लेंडर बाइक का ये मैग्नेट है और इसका सेल्फ आवाज कर रहा है, ये देखिए। दवा तो सेल्फ दवा तो खैर इसका बैटरी भी लो हो गया है। बाकी मैं दिखाना चाहता हूँ, ये देखिए। खोल के हम लुब्रिकेंट्स करेंगे, ग्रीसिंग करेंगे बस। इसका बेरिंग आवाज कर रहा है। ये बेरिंग खराब है, इसी बेरिंग को बदलना पड़ेगा हमें। और बेरिंग हम ये 6001 नंबर का जो बेरिंग आता है, अभी बिल्कुल भी आवाज नहीं करेगी।